हे व्हाट्सअप एवरीवन, सब लोग कैसे हो। तो भाई आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि क्या क्या चीज़ें आपको चाहिए गेमिंग पीसी बिल्ड करने के लिए। और मैंने कहा स्क्रीन रिकॉर्डिंग करने के बजाय मैं ऐसे ही दिखा देता हूँ कि अपने कैमरे से कि क्या क्या चीज़ें जो है आप लोगों को चाहिए होंगी टू बिल्ड अ गेमिंग पीसी। और मैं मिनिमम और रिकमेंडेड चीज़ें बताने वाला हूँ। मिनिमम एटलीस्ट वो आपके पास होनी चाहिए, और मैक्स रिकमेंडेड वो अगर होंगी तो आपका एक गेम डिसेंट परफॉर्मेंस देगा आपको। सबसे पहले बढ़ते हैं अपनी चीज़ की तरफ, प्रोसेसर। और हाँ, मैं पहले ही बता दूं, ऑनलाइन मैं इतना सक्सेसफुल या फेमस अभी नहीं हुआ हूँ कि मेरे को ऑनलाइन चीज़ें स्पॉन्सर करें, बट स्टिल मैं अमेज़ॉन रिकमेंड करूँगा या फ्लिपकार्ट, जिससे भी आप लेना चाहें, क्योंकि इस पर काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट देखने को मिल जाता है। सबसे पहली चीज़ पे बढ़ते हैं हमने प्रोसेसर मैंने ऑलरेडी देख दिया। यहाँ पे अगर आप देखें तो एक 21,000 का Ryzen 5 यहाँ आप लोगों को 14,000 में देखने को मिल जाता है। वहीं अगर हम ऊपर जाते हैं i5 पे, तो इंटेल की एक बात अच्छी है कि ईज़िली सर्विसेबल है, और Ryzen लेकिन ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है और सस्ता भी पड़ता है। इंटेल आप देख सकते हैं यहाँ पे 9M कैसे और 4.10 गीगाहर्ट्ज़ तक है। यहाँ पे 12,000 रुपये में भी देखने को मिल रहा है। ये एटलीस्ट होना चाहिए आप लोगों के पास। अब चलते हैं अपने रिकमेंडेड प्रोसेसर की तरफ। और मैं एक चीज़ ऑलरेडी बता चुका हूँ आप लोगों को कि ये सस्ता पड़ेगा, बट प्रॉब्लम एक है कि जो AMD है वो इजीली सर्विसेबल नहीं है, वहीं इंटेल पूरी दुनिया में कहीं पे भी सर्विसेबल है। तो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि इंटेल का ही लें। यहाँ पर हम आ चुके हैं अपने रिकमेंडेड प्रोसेसर के ऊपर, जो कि है इंटेल का i7 या Ryzen 7, कोई सा भी हो सकता है। आपको बस जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं 8 कोर और अप टू 4.7 गीगाहर्ट्ज़ तक इंटेल UHD ग्राफिक्स हैं। तो इसका ये है कि 8 कोर है, यानी कि एक अच्छी खासी स्मूथ परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी, जिसमें i7 में सबसे बेस्ट मेरे को लगता है ये वाला 10700K का होता है कि ये ईजिली ओवरक्लॉक हो सकता है। 5.1 गीगाहर्ट्ज़ ऑलरेडी अनलॉक्ड है इसमें, 8 कोर दिए हुए हैं, बहुत अच्छा है, आप इसको ले सकते हैं। नहीं तो यहाँ पे Ryzen 7 दिया हुआ है, ये भी आप ले सकते हैं। 23,000 का ये पड़ जाएगा आपको, एंड 28,000 के आसपास का ये कोई सा भी ले सकते हैं। दोनों की जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी ज़्यादा डिसेंट है। नेक्स्ट बढ़ते हैं अपने ग्राफिक्स की तरफ, यानी GPU। अब अगर हम लोग ग्राफिक कार्ड की हो, तो इसमें मैं कोई भी सजेशन आप लोगों को इसलिए नहीं दे सकता हूँ क्योंकि प्रोसेसर के ऊपर डिपेंड करता है। अब ऐसा नहीं है कि आप जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं आई गेमिंग का GeForce GTX 1660 है यहाँ पे। अब आप इसको i5 के साथ चलाते हैं तो ठीक है, लेकिन i7 के साथ ये थोड़ा सा अजीब हो जाता है, i9 के साथ तो बिल्कुल ही नहीं। तो आपको देखना पड़ेगा कि आपका प्रोसेसर कौन सा है। पता चल रहा है कि आपका भाई i3 है, उसके साथ आप RTX 2080 लगा के माँ चोट दे रहे हैं अपने पीसी की, तो यार ये नहीं हो पाएगा। अब जैसे यहाँ पे देखो Asus ROG GeForce Strix 3070 8GB का दिया हुआ है। अब यार 80,000 रुपये का अकेले ग्राफिक कार्ड है, तो अब इसको कोई लेने के बाद सोचेगा मैं प्रोसेसर पे पैसे खर्च क्यों करूँ। तो वो i3 भी ले सकते हैं। ऐसे कई प्राचीन चूतिया होते हैं, बट ऐसा नहीं करना है कि आपका जो है इसमें, अगर ऐसा कोई ग्राफिक कार्ड आप लेते हैं तो एटलीस्ट i9 या Ryzen 9 होना चाहिए आपके में। उससे ऊपर वैसे आता भी नहीं है, एटलीस्ट क्या वही होना चाहिए, क्योंकि i7 पे ये सब चीज़ें नहीं चलती हैं अच्छी, आपकी परफॉर्मेंस लो हो जाएगी। नेक्स्ट बढ़ते हैं अपने CPU के ऊपर, और उसमें बाकी की जितनी चीज़ें लगती हैं। यहाँ पर आ चुके हैं हम अपने नेक्स्ट चीज़ पे, जो कि हाँ काफ़ी हद तक ज़रूरी है, जो कि है आपका CPU कैबिनेट। यार CPU कैबिनेट का मेन जो काम होता है वो होता है एक अच्छी क्वालिटी का हो। वो जैसे आप देख सकते हैं काफ़ी सारे तरह के दिए हुए हैं, जैसे एक में लिक्विड कूलिंग है, एक में लार्ज फैंस दिए हुए हैं, एक में एल्यूमिनियम बिल्ट है। कई सारे तरह के देखने को मिल जाएंगे इस पर, आप इसमें बजट से बना सकते हैं। जैसे कि आपको देखना पड़ेगा कि कितनी फ़ैन स्पेस उसमें अवेलेबल है, और कितना उसमें पोर्ट्स दिए हुए हैं, HDMI LAN सब। नेक्स्ट चीज़ की तरफ जो अपने बढ़ते हैं वो है फ़ैन, जो कि इसी में दिया हुआ था, तो मैंने कहा इसी में बता देता हूँ। फ़ैन भाई आपको एटलीस्ट 3 फ़ैन की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि जो हीटिंग है मैं i5 और i7 पे बता रहा हूँ अच्छी खासी हो जाती है। तो एटलीस्ट आप 3 फ़ैन्स लें। कुछ इस तरह का ये वाला फ़ैन दिखता है, ये कुछ इस तरह का है। ये फ़ैन काफ़ी अच्छा होता है, मेरे दोस्त ने लिया था, ले सकते हैं। बट मैं सजेस्ट यही करूँगा कि अगर आपका बजट ज़्यादा है तो उसके नीचे मेरे को ये मैं दिखाने वाला था, पता नहीं कैसे ये सब चीज़ें ऊपर ही आ जा रही हैं, ये वाला लें। आप इसका 2 का सेट ले सकते हैं।
और इससे क्या है कि आपका जो हीट है वो बिल्कुल नहीं होगा, मतलब होगा बट हीट सारी निकलती रहेगी, लेकिन उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। वरना अगर हीट होता रहेगा तो ऑब्वियसली बात है परफॉर्मेंस नहीं देखने को मिलेगी, और इवन आपका प्रोसेसर या ग्राफिक कार्ड जल जाए। बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट चीज़ की ओर। अब आ जाते हैं मदरबोर्ड की ओर। यार मदरबोर्ड एक इतनी ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है जिसको लोग अक्सर मिस कर देते हैं, क्योंकि मदरबोर्ड यार अगर आपकी अच्छी नहीं हुई तो ऑब्वियसली बात है कि आपका चाहे प्रोसेसर कितना भी अच्छा क्यों ना हो, आपका ग्राफिक कार्ड भी आप 24 GB या जितने का भी लगा दें कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि मदरबोर्ड एक भाई ब्रेन की तरह काम करता है। ये नहीं हुआ तो फिर कोई आपका ढंग का कुछ होने नहीं वाला है। नेक्स्ट चीज़ की तरफ और मैं पहले ही बता दूं कि मदरबोर्ड में मेरे को नॉलेज नहीं है, तो आप किसी टेक्नीशियन से इसके बारे में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट बढ़ते हैं अपने पावर सप्लाई की ओर। पावर सप्लाई भी यहीं पे देखने को मिल गया है। मैं असल में काफ़ी सारी चीज़ें मतलब ब्राउज़ कर रहा था कि मैं वीडियो में क्या डाल सकता हूँ, तो उसमें मैंने सर्च किया था तो ये सजेशन में आ रहा है मेरे बार बार। यहाँ पर पावर सप्लाई जिन लोगों को नहीं पता क्या होती है, ये कुछ इस तरह का एक डिब्बा दिखता है जिसमें ऐड, यार मैं ऐड से भरा परेशान हूँ। जो कुछ इस तरह की दिखती है, इसमें आप पावर अपनी ओर से डाल दो, और इसका जो मेन काम होता है वो मतलब होता है पावर एक तरह से डिस्ट्रीब्यूट करना और जो है इसको ठंडा रखना। क्योंकि अगर पावर आपकी सही तरह से नहीं रहेगी, अगर कूलिंग सिस्टम भी अच्छा है, क्योंकि इतनी सारी चीज़ें आप लगाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है हीट काफ़ी ज़्यादा होने वाली है। काफ़ी ज़्यादा इन द सेंस काफ़ी ज़्यादा पावर सप्लाई भी हीट होगी और पावर सप्लाई की ज़रूरत भी बहुत पड़ेगी। कई सारे तरह के दिए हुए हैं, 3,000, 5,000, 7,000, ये 40,000 का दिया हुआ है। कोई सा भी ले सकते हैं आप, बस मेक श्योर कि आपका जैसे कि ये 750 वाट्स का है, तो मेक श्योर कि आप पहले देख लें आपके पीसी कितना वाट्स कंज्यूम कर रहे हैं। ऐसा नहीं कि आपका 500 वाट्स कंज्यूम कर रहा है और आपने कुछ 400 वाट तक की ले ली, तो इस बात का ध्यान रखें। नेक्स्ट चीज़ यहाँ पे आ गई है रैम स्टिक्स, जो कुछ इस तरह की दिखती हैं। अब इन रैम स्टिक्स का मैं बता दूं, बहुत लोगों को मिथ है, एक काफ़ी बड़ी मिथ है कि जितनी ज़्यादा रैम होगी उतना ही अच्छा चलेगा। ये हाँ भी है और ना भी, क्योंकि जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे एक जैसे रैम है एक्सपीडी डेटा कुछ भी है DDR3 32 मेगाहर्ट्ज़ की 16 GB। अब 32 मेगाहर्ट्ज़ से ज़्यादा की अगर कोई रैम हुई तो वो हो सकता है कि इससे ज़्यादा चल जाए, क्योंकि डिपेंड करता है वो कौन से जनरेशन की है, DDR कौन सी है, वो मेगाहर्ट्ज़ कितना है, वो चैनल कौन सा है, सब चीज़ों पर डिपेंड करता है। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ मेमोरी रैम की पता चल गई कि इतनी है और आप कुछ भी मतलब फिर ले रहे हैं जाके, ऐसा नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं कई सारी तरह की रैम दी हुई हैं, बट मैं बता दूँ 8 GB एटलीस्ट होनी चाहिए रैम, DDR4 और DDR5 भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस थोड़ी सी महंगी पड़ती है वो। काफ़ी सारी कंपनियाँ HyperX, क्रूशियल, एक्सपीडी, कॉर्सेयर या कोई सी भी ले सकते हैं, और मेगाहर्ट्ज़ उसमें ज़्यादा हो, 3,000 से ऊपर हो तो बहुत ही अच्छी बात है। फिर तो मैक्स तो आप रैम रख सकते हैं, मतलब मिनिमम 16 GB, मतलब मिनिमम 8 GB मैंने बताया, रिकमेंडेड 16 GB, और उसके ऊपर फिर तो मतलब 32 मेरे हिसाब से इनफ रहेगी। 64 भी कर सकते हैं, मतलब आपका बजट है तो ऑब्वियसली आप 128 तक भी ले जा सकते हैं, बट मेरे हिसाब से 16 GB काफ़ी है। तो अब आते हैं अपने डिस्प्ले की तरफ। अब यार भाई डिस्प्ले में तो मॉनिटर आ गया फिर। अब मॉनिटर का मैं बताता हूँ, काफ़ी सारे मॉनिटर आपको देखने को मिल जाते हैं यहाँ पे। मॉनिटर में एक चीज़ होती है रिफ्रेश रेट, जिन लोगों को नहीं पता रिफ्रेश रेट क्या होती है, जैसे 144 ये जो HZ लिखा हुआ है यही होता है रिफ्रेश रेट ये। तो इसका मतलब होता है कि जो डिस्प्ले है आपका वो कितने हर्ट्स पे चलेगा, यानी कि वो किस हद तक स्मूथ रहेगा। तो एटलीस्ट 60 हो, और रिकमेंडेड मैं करूँगा 100 के आसपास, मतलब 90, 120, 144 कितना भी हो सकता है। जैसे कई सारे तरह के आते हैं, 240 हर्ट्स तक के भी आते हैं। जैसे अगर मैं सर्च करूँ इस पर, तो मेरे ख्याल से तो नहीं होगा इस पर। ये है आपका 4K है ये, और इसमें शायद लिखा नहीं हुआ है, हाँ नहीं लिखा हुआ है, बट या भाई ये देखो ये गेमिंग मॉनिटर है, इसका प्राइस देखो आप लोग, 1 लाख रुपए का है ये। देखो भाई मॉनिटर मतलब इतने इतने महंगे भी आते हैं, बट इतनी की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इतना हर्ट्ज कोई करने के लिए आपके पास कुछ वो नहीं है, आपका जो कंटेंट है बेसिकली वो बढ़िया नहीं। ये देखो भाई 50,000 रुपये का है,
लोग होते हैं ले लेते हैं 240 हर्ट्ज़ तक का या उससे भी ज़्यादा 300 हर्ट्ज़ ले रहे हैं, बट उसका कोई भी मतलब नहीं है। आपको अगर ड्यूअल स्क्रीन रखनी है तो जिस स्क्रीन में आप लोगों को खेलना है वो ऑब्वियसली ज़्यादा हर्ट्ज़ की होनी चाहिए, मतलब ज़रूरी नहीं है बट, और जिस स्क्रीन पे आपको अगर स्ट्रीमिंग करनी है या कुछ और करना है तो वो कम की भी हो तो चलेगा, क्योंकि उस पर डिस्प्ले इतना मैटर नहीं करता है। नेक्स्ट जो ये चीज़ है भाई, अपनी माउस एंड कीबोर्ड। अब माउस एंड कीबोर्ड का भाई ये सीन है कि जैसे कि मैं यहाँ पे एक HP का माउस यूज़ कर रहा हूँ गेमिंग। अब इस गेमिंग माउस के फ़ायदे ये रहते हैं कि ये मतलब कंपैरेटिवली थोड़े से ज़्यादा रिलायबल होते हैं, फास्ट होते हैं, और एक अच्छी सी मतलब RGB भी जैसे चेंज हो जाती है, ये देखने को मतलब ये ज़रूरी में नहीं आता, जैसे ये सामने भी है मेरे एक इसमें भी है। फ़िलहाल तो मेरे लैपटॉप में भी ये चीज़ दी हुई है बट मैंने अभी इनेबल नहीं किया हुआ है। इससे बेसिकली क्या होता है कि जो एक अच्छी परफॉर्मेंस है कीबोर्ड और माउस गेमिंग अगर हो तो मिल जाती है, और RGB तो ऑप्शनल है। RGB की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं है, लोगों को लगता है RGB होगी तभी अच्छा चलेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। माउस कई सारे तरह के देखने को मिल जाते हैं, और मैं रिकमेंड करूँगा कि वायर्ड ही लें, क्योंकि अगर मतलब जो ब्लूटूथ वाले माउस हैं, जो वायरलेस माउस हैं, वो आपको लेने हैं तो वो आप महंगे बजट वाले लें, क्योंकि जो सस्ते वाले लेंगे आप, मैं एक बार रिसर्च कर लेता हूँ। अब ऐसे तो वायरलेस माउस आपको देखने को मिलते हैं 400 रुपये के, 500 रुपये के। इनका मैं बता दूँ कोई भी मतलब नहीं है, दर बकवास चीज़ें होती हैं, सिर्फ चूतिया काटते हैं लोग आपका। ऐसा कुछ भी नहीं है कि ये माउस बहुत अच्छे होते हैं या कुछ भी। मैं तो कह रहा हूँ कि 1,500-2,000 तक की भी स्कैम होते हैं, क्योंकि इन सब माउस में डिले इतना जल्दी आ जाता है कि अगर आप गेम खेल रहे हैं, माउस आपने 1 सेकंड मतलब जैसे मैंने माउस जो है अपना ऐसे हिलाया तो 1 सेकंड बाद ये कर्सर हिलता है, तो आपका गेम जो है वो ऑब्वियसली नहीं चल पाएगा। तो काफ़ी महंगे वाले जो हाइपर एक्स हैं या रेज़र हैं या इन सब के जो आते हैं मतलब महंगे महंगे, वो ले सकते हैं आप, बट इनका कोई मतलब नहीं है। कीबोर्ड भी, बट आप PC ले ही रहे हैं तो वायर्ड ही लो यार, फिर तो पोर्ट्स खाली क्यों रहने चाहिए, मतलब, है ना। हाँ, ये चीज़ आती है इन्वर्टर करके। मैं बता दूँ UPS भाई बहुत बकवास चीज़ होती है, UPS कभी मत लेना। UPS लोगों को लगता है अच्छी चीज़ है बट नहीं, UPS स्कैम में आता है। UPS मत लेना भाई, ये आपका 4-5 हज़ार रुपये तक का एक अच्छा खासा इन्वर्टर है, अगर ल्यूमिनस और पता नहीं कौन कौन से ब्रांड है, इनका ले लेना, ज़्यादा अच्छा बैकअप देखने को मिलेगा। क्योंकि UPS क्यों ख़राब होता है ये बताने में मेरे को ज़्यादा टाइम लग जाएगा। मैं एक वीडियो का लिंक दे दूँगा, एक यूट्यूबर है, आप उनकी वीडियो जाके देख सकते हैं, क्योंकि ये बकवास चीज़ें हैं ये सब UPS और सब। आप एक इन्वर्टर ले लें अच्छा सा, वही बहुत है। यहाँ पर एक चीज़ है जो कि है मतलब ये वायर्स हैं आपके। अब इन वायर्स का बहुत ज़्यादा मेन काम होता है, क्योंकि यार ये वायर अगर आपके अच्छे नहीं रहे, पता चल रहा है चूहा ने काट दिया या मतलब माँ चोद दी आपके तार की तो यार काफ़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। यहाँ पर जो तार दिए हुए हैं आप इनमें से कोई सा एक ख़रीद सकते हैं। मेरे को पता नहीं है यार तार कौन सा ख़रीदते हैं, क्योंकि मेरा तो ऑब्वियसली लैपटॉप है। क्योंकि जो अगर तार हैं आपके वो अच्छे नहीं होंगे और एक ऑर्गेनाइज वे में नहीं होंगे तो आप ही को बाद में चल के इसमें दिक्कत आएगी यार, फिर वो काफ़ी मैसअप भी हो जाएगा, कोई फ़ायदा नहीं है फिर उन सब चीज़ों का। अब ये तो थी बेसिक चीज़ें। इन्वर्टर मैं बेसिक में नहीं कहूँगा, बट हाँ वो अगर आपके यहाँ परमानेंट लाइट सप्लाई है तो कोई बात नहीं, बट वो एक ऑप्शनल है। अब बढ़ते हैं कुछ ऐसी चीज़ों के ऊपर जो मतलब ऑप्शनल है, जिसमें से सबसे पहले अपना वेब कैम। यहाँ पर कई सारे वेब कैम देखने को मिल जाते हैं 2,000-3,000 तक के। ये ठीक ठाक होते हैं वेब कैम, कोई बहुत अच्छी क्वालिटी नहीं होती है इनकी। वेब कैम अगर आपको लेना है तो आप लॉजिटेक के जो 12,000-13,000 तक के वेब कैम आते हैं, इन सब का कोई मतलब नहीं रहता। 12,000-13,000 तक के आते हैं वो ले सकते हैं, क्योंकि इन सब में ना तो आपको उतनी अच्छी क्वालिटी देखने को मिलती है। जैसे एक है लॉजिटेक B25, ये वाला ये वाला आप एक बार को ले सकते हैं 4,200 का। ये वाला है 12,000 का जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, काफ़ी अच्छी क्वालिटी देखने को मिल जाती है इसमें। मेरे हिसाब से 720-60 FPS सपोर्ट करता है, लिखा नहीं है इसमें, बट हाँ ये काफ़ी अच्छा है, ये इसको आप ले सकते हैं। और इसमें एक अच्छी बात है कि आपका ज़्यादा ड्यूरेबल भी रहता है, भले ही आप लॉजिटेक के सस्ते भी ले लेंगे लेकिन ये वाला ज़्यादा ड्यूरेबल रहता है। सो दैट्स इट, यही थी कुछ बेसिक चीज़ें जो मतलब आपके गेमिंग PC के लिए ज़रूरी थी। और एक चीज़ और है जो कि है इंटरनेट। अब इंटरनेट का मैं बता दूं, इंटरनेट
सस्ता हो गया, बहुत सस्ता हो गया है इंडिया में, क्योंकि इतने ज़्यादा वाईफाई यूज़र्स आ गए हैं, तो उन्होंने भी थोड़ा सा भीख दे दिया हम लोग को। तो आप टाटा स्काई है या फिर जियो फाइबर, एयरटेल, सिक्का, कोई सा भी लगवा सकते हैं। आपके पास एक बस डिसेंट स्पीड आनी चाहिए। लेकिन स्ट्रीमिंग के लिए मैं बता दूँ, स्ट्रीमिंग के लिए एटलीस्ट आपके पास 100 Mbps होना चाहिए, क्योंकि 100 Mbps नहीं है अगर यार, तो ऑब्वियसली आपका जो मतलब ऐसा तो है नहीं कि आपका एकदम कांस्टेंट आता रहेगा इंटरनेट की, वो ऑब्वियस सी बात है ऊपर नीचे होता ही रहेगा शायद, जितना महंगा ले लें। तो 100 Mbps में नीचे भी होगा तो फिर 75-70 तक आ जाएगा, तो इसमें आपकी स्ट्रीमिंग क्वालिटी 480p तक भी हो जाएगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, और अगर मैंने कोई चीज़ मिस कर दी हो तो यार बता देना, मैं अगली बार वो भी डाल दूँगा।